कभी नोटिस किया है कि एक इंसान के जमाई लेने से सबको जमाई क्यों आती है? आइए जानते हैं। लोग सोचते हैं कि यॉर्निंग सिर्फ थकान की वजह से होती है, पर असल में इसका कनेक्शन और भी डीप है। साइंस के अकॉर्डिंग यॉर्निंग एक सोशल बिहेवियर है जो ब्रेन की मिररिंग एक्टिविटी से लिंक्ड है। मतलब जब तुम किसी को यॉर्न करते देखते हो तो तुम्हारा ब्रेन बिना सोचे समझे उस एक्शन को कॉपी कर लेता है। ये एक तरह का हिडन सिग्नल है जो दिखाता है कि ह्यूमंस नेचुरली एक दूसरे से इमोशंस और एक्शन के थ्रू कनेक्टेड होते हैं। इसलिए साइंटिस्ट कहते हैं कि कॉन्टेजिनियस यॉर्निंग एक सोशल बॉन्डिंग सिग्नल है जो दोस्ती, एम्पैथी और ग्रुप कनेक्शन को स्ट्रॉन्ग बनाता है। आपने इस वीडियो को देखते हो कितनी बार जमाई ली? कमेंट करें और फॉलो करें ऐसी वीडियोस के लिए।